नागपूर रेल्वे स्टेशन मध्ये महिला प्रवाशांची पर्स सोडणाऱ्या महिलेचा पर्दाफाश तपास आणि पोलिसांच्या सतर्कतेमुळे अवघ्या छत्तीस तासात आरोपी जेरबंद करण्यात आली आहे संपूर्ण तपशील जाणून घेऊया या रिपोर्टमध्ये नागपूर रेल्वे स्टेशनवर प्रवासाच्या गर्दीचा फायदा घेत महिलांची पर्स सोडणाऱ्या एका महिलेला पोलिसांनी केवळ छत्तीस तासात अटक करून मुद्देमाल जप्त केलाय ही घटना तीन फेब्रुवारी रोजी घडली आहे जेव्हा फिर्यादी वैजंती डहाळे नागपूर ते बैतूल प्रवासासाठी रेल्वे स्टेशनवर अमरावती जबलपूर एक्सप्रेसमध्ये चढत असताना चोरट्यांनी गर्दीचा फायदा घेत चार तोड्याच्या सोन्याचे मंगळसूत्र आणि तीन हजार पाचशे रुपये रोख असलेली पर्स लंपास केली पोलिसांनी त्वरित तपास करून सीसीटीव्ही फुटेज आणि गुप्त माहितीच्या आधारे बासष्ट वर्षीय महिला आरोपीला पकडलेत या चौकशीत तिने गुन्ह्याची कबुली दिली व चोरीस गेलेला सर्व मुद्देमाल पोलिसांच्या स्वाधीन केला ही उल्लेखनीय कारवाई पोलीस अधीक्षक लोहमार्ग येथील डॉ प्रियंका नारमनौरे आणि त्यांच्या विशेष पथकाच्या मार्गदर्शनाखाली पार पडली हमें एक बड़ी सफलता एलसीबी को और नागपुर रेलवे पुलिस स्टेशन को हमको एक बड़ी सफलता मिली है इसमें एक जो महिलाओं की एक गैंग है जो लेडीज़ हैं उनके एक चोरी करने वाली गैंग है जो आ, बस स्टेशन्स पे बस स्टॉप्स पे रेलवे स्टेशनस पे यात्राओं में जहाँ पे भी भीड़ होती है वैसी जगहों पे वो चोरी करते हैं लोगों के चेन स्नैचिंग मंगल सूत्र चोरी करते हैं पैसे चोरी करते हैं इस तरह का उनका बड़ा एक गैंग है और ये पहली बार ये गैंग हमको मिला है उसकी जो मेन में मेंबर है वो आज हमारे हाथ लगी है और अभी हम पूछताछ में बाकी के मेंबर्स भी हम उसमें आ, हमको मिलेंगे और बड़ी आ, उसमें और बड़ी सफलता हमको मिलने की और बड़े आ, जो पिछली बार की उन्होंने चोरियाँ हैं वो तो सब उसका हमको पता लगने के इसमें बहुत सक्सेस के हमारे बहुत हाई चांसेस हैं महिला जो है वो 62 एज है उनकी और वो नगर की नागपुर की रहने वाली है और यहाँ इस इसमें हमने तीन लाख फिफ्टी थ्री थाउजेंड का मुद्देमाल जब्त किया जिसमें चार लाख चार तोड़े का मंगलसूत्र है और बाकी की कैश है हमारी ये जो बहुत अच्छी बड़ी सफलता मिली है इसमें एल सी बी पी और उनकी पूरी टीम और नागपुर पुलिस स्टेशन के जो पी आई गावंडे श्री गावंडे और उनकी पूरी टीम इन दोनों ने ये कामगिरी की है नागपुर अन्य पुलिस ने के लिए लिया कामगिरी सर्वत्र कौतुक होता है रेल्वे प्रवासादरम्यान गर्दीचा फायदा घेत चोऱ्या करणाऱ्या टोळ्यांविरुद्ध कठोर पावले उचलण्याची मागणी आता प्रवाशांमधून होत आहे